हेलो फ्रेंड्स, 100% इलाज चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, ये चैनल आयुर्वेद के प्रशिक्षित लोगों द्वारा चलाया जा रहा है, इसलिए इस चैनल पर आपको मिलते हैं हर तकलीफ के 100% सफल इलाज। दोस्तों, जुकाम हो जाए तो सांस लेने में बहुत तकलीफ होती है और साथ में बुखार वगैरह भी हो जाता है। आज मैं जुकाम के लिए ऐसा नुस्खा बता रहा हूँ जो जुकाम बुखार दोनों को ही ठीक कर देता है। जुकाम के लिए घरेलू नुस्खा तैयार करने के लिए आपको चाहिए तुलसी, काली मिर्च, चीनी, नमक और पानी। आपको 2 कप पानी में 10 तुलसी के पत्ते, 5 काली मिर्च और आधा चम्मच चीनी डालकर चाय की तरह उबाल लेना है। जब ये अच्छी तरह उबल जाए तब इसे आपको छान लेना है। छानने के बाद आपको इसमें 1 चुटकी नमक अच्छी तरह मिला लेना है। बस झटपट तैयार है आपकी जुकाम की दवा। इसे आपको दिन में 2 बार पीना है। तुलसी, काली मिर्च और नमक तीनों ही बॉडी में मौजूद इन्फेक्शन को तुरंत खत्म कर डालते हैं और विषैले पदार्थों को जल्दी से जल्दी बॉडी से बाहर निकाल देते हैं ताकि बॉडी क्विकली पूरी तरह से हेल्दी हो जाए। इसलिए इस नुस्खे को यूज़ करते ही जुकाम ठीक होना चालू हो जाती है और जुकाम में तुरंत आराम मिल जाता है। इसके यूज़ से 1 दिन में ही जुकाम न के बराबर रह जाती है। जुकाम के साथ साथ होने वाले बुखार को भी ये नुस्खा चुटकियों में ठीक कर देता है, यानी एक ही नुस्खे से डबल बेनिफिट मिल जाता है। जुकाम होने पर ध्यान रखें कि ठंडी चीज़ें और दही नहीं लें। पूरे दिन थोड़ा थोड़ा करके हल्का गर्म पानी पीते रहें। इस ज़रा सी सावधानी का ध्यान रखने से जुकाम बहुत तेज़ी से ठीक होती है। आप हेल्दी और हैप्पी रहें, इन्हीं विशेष के साथ आपसे विदा लेता हूँ। अगले वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी। दोस्तों, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और फिर इस बेल आइकन को क्लिक कीजिए जिससे हमारा नया वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके।